फ्रेंड्स, वर्ड्स ऑफ बर्ड के बारे में हम चैप्टर रीड कर रहे थे। बर्ड्स के हमने बीक के बारे में रीड कर लिया था और कुछ क्लॉज भी पढ़े थे। आगे देखते हैं इसमें और भी क्या है। क्लॉज ऑफ स्क्रैचिंग बर्ड्स, स्क्रैचिंग बर्ड्स के जो क्लॉज होते हैं वो कैसे, पंजे कैसे होते हैं वो देखते हैं। द बर्ड्स हैव शार्प क्लॉज टू डिग द ग्राउंड, बर्ड्स के जो शार्प होते हैं क्लॉज वो ग्राउंड को खोदने के लिए होते हैं। दे डिग आउट द फूड यूजिंग देयर टोज, ये उसकी खुदाई करते हैं, अपना भोजन ढूंढते हैं अपने अंगूठे की मदद से। स्क्रैचिंग बर्ड हैव 4 टोज, जो स्क्रैचिंग बर्ड्स होते हैं उनके 4 टोज होते हैं। 1 एट द बैक एंड 3 इन दे हैव अ स्ट्रॉन्ग क्लॉज। आप देखोगे कि वहाँ पे एक देखो ये पीछे की तरफ है और 3 आगे की तरफ है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है हेन। क्लॉज ऑफ वॉर्डिंग बर्ड्स, अब यहाँ पे वॉर्डिंग बर्ड्स के बारे में देखते हैं क्या होता है। वॉर्डिंग बर्ड्स हैव अ लॉन्ग फीट एंड लेग एंड देयर क्लॉज आर स्प्रेड आउट। जो वॉर्डिंग बर्ड्स होते हैं उनके फीट लॉन्ग होते हैं और उनके क्लॉज क्या होते हैं, फैले हुए होते हैं, स्प्रेड होते हैं। विच हेल्प देम टू वेट थ्रू द मड एंड वाटर विदाउट देयर बॉडीज गेट वेट। आप देखोगे कि इसमें इसकी मदद से पानी जो है वो पास हो जाता है और इसकी मदद से वो पानी में चलने में, जो मड होता है उसमें उनके पैर धंसते नहीं है और उनको चलने में इजी होता है। इसका एग्जाम्पल है क्रेन एंड हिरोन। क्लॉज ऑफ वाटर बर्ड्स, जो वाटर बर्ड्स होती हैं उनके क्लॉज कैसे होते हैं। द वाटर बर्ड्स हैव वेब्ड फीट, द 4 टोज ऑफ द फीट 3 आर इन द फ्रंट एंड 1 द बैक। जो वाटर बर्ड्स होते हैं उनके वेब्ड होते हैं, मतलब सभी आपस में जुड़े हुए होते हैं एक जाल की मदद से, और 4 जो है टोज होते हैं, 3 आगे की तरफ और 1 पीछे की तरफ, जैसे कि ये है एग्जाम्पल। द फ्रंट 3 टोज आर ज्वाइंट टुगेदर बाय द लेयर ऑफ स्किन, ये एक स्किन से जुड़े हुए हैं। दिस इज कॉल्ड वेबिंग ऑफ देयर फीट, ये जाल बोला जाता है उनके फीट का। दिस हेल्प देम टू पुश वाटर वाइल स्विमिंग, इसकी मदद से वो पानी को पुश कर सकते हैं जब वो तैरते हैं। इसका एग्जाम्पल है डक और गीज। अब हमने ये उनके क्लॉज और बीक के बारे में रीड कर लिया। आगे हम देखते हैं इसके फेदर्स। अ बर्ड्स बॉडी एंड विंग्स आर कवर्ड विथ मेनी फेदर्स, जो बर्ड्स होते हैं उनके विंग्स और बॉडी बहुत सारे फेदर से कवर्ड होते हैं। अ बर्ड हैज अ 3 टाइप्स ऑफ फेदर, डाउन फेदर, फ्लाइट फेदर एंड बॉडी फेदर्स। जो बर्ड्स होती हैं उनके 3 टाइप्स के फेदर्स होते हैं, डाउन फेदर्स, फ्लाइट फेदर्स एंड बॉडी फेदर्स। अब देखते हैं इसमें कौन सा क्या मदद करता है। फर्स्ट पॉइंट है डाउन फेदर्स का। आर स्मॉल, सॉफ्ट एंड फ्लफी, दे कीप द बर्ड्स बॉडी वार्म। ये जो डाउन फेदर्स होते हैं वो बहुत स्मॉल होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, फ्लफी होते हैं, फूले हुए होते हैं और ये बॉडी को गर्म रखने में मदद करते हैं। फ्लाइट फेदर्स होते हैं आर लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग, दे आर फाउंड ऑन द विंग्स एंड दे टेल, दे हेल्प द बर्ड टू फ्लाई। आप देखोगे जो फ्लाइट फेदर्स होते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये नॉर्मली विंग्स पे मिलते हैं या टेल पे मिलते हैं। जो बर्ड्स का पॉइंट होता है टेल का और विंग्स का, वहाँ पे मिलते हैं और ये उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। बॉडी फेदर्स कवर अप बर्ड्स बॉडी, ये जो बॉडी फेदर्स होते हैं ये बर्ड के बॉडी को कवर करके रखते हैं। तो ये हमने फेदर के बारे में देखा। आगे इसे और भी डीपली हम रीड करेंगे। इसके कुछ क्वेश्चन आंसर मैंने रीड किए, आपके लिए नोट करके लग रखे थे, ये भी आप देख लीजिए और चैप्टर को भी दोबारा से रिवाइज करना है। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये बहुत कुछ मिस हो सकता है, इसलिए दोबारा से वीडियोस को देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है हाउ डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट बीक्स। जो अलग अलग बर्ड्स हैं उनके क्यों और कैसे बीक्स हैं डिफरेंट, अलग अलग। आंसर है बर्ड्स हैव डिफरेंट काइंड ऑफ बीक्स डिपेंडिंग अपॉन द फूड दे ईट। जो बर्ड्स के बीक होते हैं, चोंच जो होती है वो उनके फूड पे डिपेंड करता है, तो उनके जो चोंच है वो अलग अलग है उनके फूड के अकॉर्डिंग। सेकेंड क्वेश्चन है व्हाट काइंड ऑफ क्लॉज डू क्लाइंबिंग बर्ड्स हैव। जो क्लाइंबिंग बर्ड्स होते हैं उनके पंजे कैसे होते हैं। आंसर है दे हैव 4 टोज, उनके 4 अंगूठे होते हैं। दे हैव 2 टोज पॉइंटिंग इन द अपवर्ड डायरेक्शन एंड 2 टोज इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। आप उसके देखे थे हमने क्लाइंबिंग बर्ड के, 2 टोज अपवर्ड होते हैं आगे की तरफ और 2 टोज सेम पीछे की तरफ होते हैं, जिसकी मदद से वो ग्रिप बना के कहीं पे भी चढ़ पाते हैं।
तो ये 2 क्वेश्चन आंसर है, आपको इसे लर्न करना है और अपनी कॉपी में भी नोट करना है और चैप्टर को भी दोबारा से वीडियोस को देखना है और रीड करना है।